सो हेलो गाइस, कैसे हो आप? आशा करता हूँ बढ़िया होंगे, बढ़िया रहने। तो गाइस मैं ना पहले भी ना यहाँ पे ना एक मैंने पार्ट बनाया था, एक पानी की ना वो टैंकी बोल रहे हो वो है। तो मैंने पहले भी एक पार्ट बनाया था कि वहाँ पे ना पीपल का पेड़ भी है। तो रात को ना बंदा काम करता था, दिन में भी और रात को भी। जो रात को करता था वो उसको ना पता नहीं क्या रात को दिखाई दिया क्या नहीं, तो उसको ना मतलब जैसे मार दिया उसको, ऐसे बताया गया था। मैंने आपको पहले पार्ट में बताया होगा पूरी स्टोरी, वो उसी का मैं दूसरा पार्ट लेके आया हूँ। देखता हूँ उस दिन ना आवाज़ आ रही थी रोडने की, और आज देखता हूँ कि आज आती है नहीं आती। आपको दिखाता हूँ, पीपल का पेड़ भी है वहाँ पे। गाइस वैसे ना यहाँ पे कोई नहीं है, कोई भी। अब मैंने पहले भी यहाँ पे ये देखो गाइस यहाँ पे ना गेट वूट कुछ नहीं है। ये वाली टैंकी वो मैंने यहाँ पे ना पहले एक पार्ट बनाया था। ये देखो वो पीपल का पेड़ है यहाँ पे। और ये रही गाइस, यहाँ पे कोई बंदा नहीं अब काम करता, ना यहाँ पे कोई आता है। जो पीछे से ना सप्लाई बंद कर दी इसकी। भाई साहब ऐसे लगा कोई है वहाँ पे। गाइस अपना वीडियो को लाइक करो चैनल। गाइस आवाज आ रही है रोने की। गाइस आवाज आ रही थी अभी। गाइस मुझे यहाँ पे डर भी लग रहा है भाई, मुझे डर लग रहा है यहाँ पे ना। ज़्यादा टाइम में रुक सकता है यहाँ पे। ये देख लो गाइस, आप देख भी लेना यहाँ पे कभी भी आ गए ना। अंदर है, बिल्कुल जंगल के अंदर। ये देखो आगे रास्ता जा रहा है। गाइस मैं ना आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और इसका अगर तीसरा पार्ट चाहिए तो बता देना। मैं ना पूरी इसकी स्टोरी मैंने पहली वीडियो में बता रखी है, वो तो आप चेक कर लेना। तो मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।